दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि हमारे सौरमंडल में जो ग्रह यानी कि प्लैनेट्स मौजूद हैं वो कैसी आवाज करते होंगे। लेकिन अब आप बोलेंगे कि ब्रह्मांड में तो आवाज ट्रैवल ही नहीं कर सकती, क्योंकि वहां पर तो कोई ऐसा मीडियम ही नहीं होता जिससे आवाज ट्रैवल कर सके। फिर आखिर में कैसे मुमकिन है कि ग्रहों की भी आवाज हो सकती है। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि अंतरिक्ष यान बाहर से साउंड वेव के फॉर्मेट में आवाज को भेजते हैं, जिससे वैज्ञानिक इसे ऑडियो में कन्वर्ट कर लेते हैं। इसके बाद ही उस ग्रह की आवाज का पता चल पाता है।